दोस्तों यहाँ पर ये लड़की आकर इस लड़की के आगे पैसे फेंक देती है और कहती है आपके पैसे पड़े हैं, आप पैसे उठा लो इन्हें। तभी ये लड़की पैसे उठाने लगती है और पीछे से एक लड़का आकर इसकी बोतल में जहर मिला देता है। इसे पता नहीं लगता है बिल्कुल भी और जहर मिलाकर चला जाता है। और वहां से आ रही ये लड़की सब कुछ देख लेती है और आकर जल्दी से उस लड़की की बोतल उठा लेती है और बोतल उठाने के बाद बोतल को चेंज कर देती है। दरअसल बात कुछ ऐसी होती है, वो लड़का और लड़की इस लड़की के दुश्मन होते हैं, इसे मारना चाहते हैं, लेकिन ये लड़की आकर इस लड़की की जान बचा लेती है। तो ऐसी लड़की के लिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना और कमेंट कर बताने इसने सही करा या गलत करा।